मेरे पिछली वीडियो कमेंट में एक क्वेश्चन है कि सर मेरे फ़ोन में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, मेरे फ़ोन में साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। यदि यही सेम प्रॉब्लम आपके फ़ोन में भी आ रही है, आपके फ़ोन में साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है या फिर आपके फ़ोन में साउंड बिल्कुल ही नहीं सुनाई दे रहा है या फिर सुनाई दे रहा है तो बहुत ही कम सुनाई दे रहा है, तो वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को ज़रूर दबा लीजिए। अब यहाँ पर फ़ोन में साउंड ना आने के 2-3 रीज़न हो सकते हैं। जो पहला रीज़न हो सकता है, यहाँ पर नोटिफिकेशन बार को आप नीचे स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर जहाँ से आप नेट वगैरह ऑन करते हैं वहाँ पर एक वाइब्रेट का ऑप्शन मिलता है या फिर साइलेंट मोड लिख के आ रहा होगा। हो सकता है कि इसकी वजह से आपके फ़ोन में साउंड ना आ रहा हो, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर रिंग का ऑप्शन आ जाएगा। दूसरा काम आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे। यहाँ पर नीचे आने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर जो साउंड के ऑप्शन होते हैं यहाँ पर नीचे आएंगे तो जैसा कि देख सकते हैं 2-3 ऑप्शन यहाँ पर हैं। हो सकता है कि आपके फ़ोन में ये सभी ऑप्शन यहाँ पर बंद हो, यहाँ पर जैसे कि बहुत ही कम पे हो सकता है, तो यहाँ पर आपके फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा होगा। तो यहाँ पर सभी ऑप्शन को क्या करना है, सभी ऑप्शन को यहाँ पर बढ़ा देना है। बढ़ाने के बाद यहाँ पर जो आपके साउंड की प्रॉब्लम हो ठीक हो जाएगी। यदि अभी भी आपकी साउंड की प्रॉब्लम नहीं ठीक हो रही है तो हो सकता है कि आपके फ़ोन में डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन हो, जो कि काफ़ी सारे लोग ऑन करके रखते हैं जिससे कि उन्हें रात में रिंग की प्रॉब्लम ना हो, यानी कि साउंड ज़्यादा ना आए उनके फ़ोन में। तो यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड कैसे चेक करेंगे, यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार पे टाइप करना है डू नॉट डिस्टर्ब मोड। तो उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर डू नॉट डिस्टर्ब मोड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो डू नॉट डिस्टर्ब मोड है इस पर क्लिक करेंगे। यदि यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन होगा तो आपको सिंपल से यहाँ पर इसे ऑफ कर देना है, क्योंकि इस ऑप्शन के ऑन होने की वजह से ना तो हमारा फ़ोन वाइब्रेट होता है और ना ही हमारे फ़ोन में कोई भी साउंड सुनाई देता है। यदि अभी भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो हो सकता है कि आपके स्पीकर में कुछ प्रॉब्लम हो। आप नज़दीकी सर्विस सेंटर में जाकर अपने फ़ोन को चेक करा लीजिए। यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं।